घने जंगल के पत्तों से सूरज की रोशनी छनकर आती है, क्योंकि छोटू खरगोश दृश्य में दौड़ता है, जो हरे रंग के खिलाफ गति का धुंधलापन है। मुझसे तेज कोई नहीं दौड़ सकता, छोटू का दावा पेड़ों में गूंजता है, जो सुनने वाले हर प्राणी को चुनौती देता है। जंगल के जानवर हिलते हैं, उनकी शांति खरगोश के अहंकार से टूट जाती है। लोमड़ी रूपा एक विशाल पेड़ के नीचे आराम कर रही है, एक चालाक मुस्कान के साथ हलचल को देखती है। छोटे की हरकतों को देखकर उसकी आंखों में खुशी झलकती है, जैसे उसे एक मौका मिल गया हो। रूपा शांत रहती है। एक शिकारी का धैर्य उसके इरादे को छुपाता है, क्योंकि वह अपनी अगली चाल की योजना बनाती है। दौड़ में चोतू के आगे बढ़ने के साथ ही धमाका होता है। गति का एक आश्चर्यजनक उछाल उसे घने जंगल से होकर ले जाता है। रूपा एक स्थिर गति बनाए रखती है। उसकी सांस नियंत्रित होती है, क्योंकि वह उलझे हुए रास्ते पर चलती है। छोटू की नाक फड़कती है, उसकी इंद्रियां जंगली शहद की अप्रतिरोध्य सुगंध से अभिभूत हैं। वह अचानक रुक जाता है, उसकी आंखें मीठे प्रलोभन के स्रोत पर टिकी होती हैं। उसके भीतर एक नैतिक लड़ाई चल रही है। थोड़ा शहद चखने में क्या हर्ज है, छोटू सोचता है। उसकी निगाहें दौड़ और दावत के बीच बंटी हुई हैं। छोटू संतुष्ट होकर घने जंगल में अपने भरे हुए पेट पर हाथ फेरता है। रूपा की बढ़ती बढ़त से अनजान, अपनी गलती का एहसास करते हुए छोटू दौड़ता है। उसके अंदर ऊर्जा का एक हताश उछाल दौड़ता है, लेकिन दूरी बहुत बड़ी है। रूपा विजयी रूप से जीवंत हरियाली के खिलाफ एक विजयी सिलहूट के रूप में फिनिश लाइन पार करती है। उसकी जीत निर्विवाद है। छोटू हार मानकर रुक जाता है। नम हवा उसके शर्म और पछतावे से भरी हुई है। छोटू अपना सिर झुकाता है, उसके चेहरे पर पछतावा झलक रहा है। मैं बहुत अहंकारी था, इसलिए हार गया। रूपा की आवाज साफ और दृढ़ता से गूंजती है। अहंकार हमेशा पतन की ओर ले जाता है।